यहाँ कॉलेज में तेरा बहुत अच्छा मन लगेगा। भाई भाई, लगता है कॉलेज में नया मुर्गा आया है। अंधे मुर्गा नहीं इंसान है। अच्छा, चला मजे लेते हैं। ये अचानक से रात कैसे हो गई? कौन है ये चश्मिश? दोस्त है मेरा, हमारी भी दोस्ती हाँ, ये चश्मा उससे दे। आदेश से। देखिए, आपको जो बोलना है मुझे बोलिए। क्यों, क्या है इसमें ऐसा? भाई डायलॉग तो पूरा बोल ले। अपने हाथ को संभाल कर रख वरना टूट जाएगा। गाइस प्लीज, क्या है ये सब? आप लोग जाओ। भाई तेरा चश्मा रह गया। तू क्यों उसकी इतनी तरफदारी ले रही है? अगर ज्यादा अच्छा लग रहा है तो चले जाओ चश्मिश के पास। भाई सच में गई। आरव, वो तू तो जानता है ना कि मेरे पास कुछ ही टाइम है और मैं यहाँ आकर खुशी खुशी जीना चाहता था। भाई कॉलेज में कौन सी खुशी मिलती है? नहीं है भाई, हमें माफ कर दे यार, हमें पता नहीं था कि ऐसा कुछ है। ये ले, और क्या मैं प्यार से आपको चश्मिश बुला सकता हूँ? भाई बहुत इमोशनल थी, रोना आ गया। चलो अभी लाइक ठोको एंड सब्सक्राइब करो। बाय।